الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، معزز سامعين كرام، مہمانان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، علماء عزام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں تمام مسلمانان عالم کو اور عاشقان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مبارک مہینے کی آمد پر مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. ربیع الاول مبارک ہو آپ سب کو. یہ وہ مقدس مہینہ ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے حبیب کا نور ظاہر فرمایا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے کائنات کو اپنی سب سے بڑی نعمت بخشی. تمام مسلمانوں کو ربیع الاول کا مہینہ مبارک ہو. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. یہ ایسا مہینہ ہے کہ ہمارے بزرگوں سے جب پوچھا گیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن پاک میں ذوالحجہ کی فضیلت بیان فرمائی اور رمضان کی فضیلت بیان فرمائی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ربیع الاول کی فضیلت کیوں نہیں بیان فرمائی؟ تو ہمارے بزرگوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ ربیع الاول ایک ایسا مہینہ ہے جس کی فضیلت اتنی ظاہر ہے، اتنی واضح ہے، اتنی سب کے سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ ایک ایسا مہینہ ہے، اگر اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ رمضان کی فضیلت بیان نہیں کرتا تو ہمیں رمضان کی فضیلت سمجھ میں نہیں آتی، اور اگر اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ ذوالحج کی فضیلت بیان نہیں کرتا تو ہمیں اس مہینے کی فضیلت سمجھ میں نہیں آتی. لیکن ربیع الاول ایک ایسا مہینہ ہے کہ اس کی فضیلت تمام مسلمان، ہر مسلمان پر ظاہر ہے. اس مہینے کا رشتہ و نسبت اس ذات گرامی سے ہے جس سے جس کی بھی نسبت ہو جائے وہ چیز مبارک ہو جاتی ہے، افضل ہو جاتی ہے. یہ امت میں گناہگاروں کی کمی نہیں، تمام گناہ جو پچھلی امتوں میں ہوا کرتے تھے اس امت میں وہ سب گناہ جمع ہے آج نعوذ باللہ. اس کے باوجود یہ امت خیر الامت، خیر امت اخرجت للناس قرار دی گئی. کیوں؟ کیونکہ اس ذات پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ کا کلام توریت میں بھی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام انجیل میں بھی ہے، زبور میں بھی ہے، لیکن قرآن کریم کو افضل الکتب قرار دیا گیا کیونکہ اس کی نسبت رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہے، ورنہ کلام الہی تو پہلے بھی نازل ہوا ہے. اسی طرح اللہ نے جو جو شریعتیں نازل فرمائی تمام انبیاء کرام پر، وہ سب کے سب اللہ کی ہی شریعتیں تھیں، لیکن یہ شریعت و یہ دین کو سب سے افضل قرار دیا گیا کیونکہ افضل الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے. اسی طرح یہ جو ربیع الاول کا مہینہ ہے اس کی فضیلت بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی اللہ سبحانہ و تعالی کو یا اس کے رسول کو، کیونکہ اس مہینے کی نسبت ہی اس کی فضیلت کی دلیل ہے. کس سے نسبت ہے اس مہینے کی؟ اس ذات گرامی سے صلی اللہ علیہ وسلم سے جو افضل الرسل ہیں، خیر الخلق ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کی نسبت ایسی کہ صحابہ کرام تو اس خاک اور اس وضو کے پانی سے بھی تبرک کیا کرتے تھے جس کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارکہ سے صحابہ کرام برکت حاصل کرتے، ان کی تعظیم فرماتے، آپ کے نالین کی، آپ کے لباس کی. حضرت امام مسلم روایت فرماتے ہیں کہ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاها
सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद की बात है ये, कि जब मदीने मुनव्वरा में लोग बीमार होते तो हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुब्बा मुबारक, आपका लिबासे मुबारक लेकर उसे धोती। और क्यों धोती? उसको साफ करने के लिए नहीं, लेकिन उसे धोती ताकि वो पानी, उस गुसल का जो मिलता जमा होता वो पानी आप उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हा मदीने मुनव्वरा में बीमारों को पिलाती शिफा के लिए, और उन्हें शिफा हासिल होती। तो जिस चीज की निस्बत आपसे हो जाए वो चीज मुबारक है। तो इस महीने की क्या शान जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ ले आए। तो तमाम मुसलमानों ने आलम को, सबसे पहले मेरी तरफ फखरुद्दीन ओवैसी, मैं शहरे केप टाउन साउथ अफ्रीका से अर्ज कर रहा हूँ आपकी खिदमत में, तमाम आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, मेरी तरफ से आप सबको इस महीने की बहुत बहुत मुबारक हो। जिक्र विलादत कीजिए और नबी से मोहब्बत कीजिए, और यहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले। तो अल्लाहु मसल्ले अला सैयदना मुहम्मदिन वाला आले सैयदना मुहम्मद। दूसरी चीज उसके बाद मैं साथ ही साथ में जमाते तामीरे मिल्लत जो हमारे शहर हैदराबाद दक्कन की एक कदीम फलाही तंजीम है, मैं जमात तामीर मिल्लत को मेरी तरफ से भी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि ये इस साल वो 71वां योम रहमतुल आलमीन मनाने वाले हैं। हम अब सन 2020 में हैं और ये मुबारक महीना रबीउल अव्वल का है। तो इस साल 71वां जलसा रहमतुल आलमीन ईद मिलादुन नबी मनाया जा रहा है जमात तामीर मिल्लत की जेरे सदारत में। तो मैं दोबारा इस जमात को भी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आप हजरात इतने सालों से ये मुबारक जलसा मुनाकिद कर रहे हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम कर रहे हैं। दुआ है अल्लाह सुबहानहु व तआला से कि आपकी जो कौमी मिल्ली खिदमात हैं वो जारी और सारी रहे। अल्लाह ताला आपकी उन काविशों को कबूल फरमाए और मजीद खिदमत कौम मिल्लत की करने मजीद आपकी अल्लाह ताला मदद करते रहे और रहनुमाई फरमाते रहे। बस सदका सरवरे कायनात फखरे मौजूदात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये कहते हुए मैं अपने इस खिताब का आगाज अब अल्लाह सुबहानहु व तआला की एक मुबारक आयत करीमा से करना चाहता हूँ। रब्बुल इज्जत वल जलाल कुरान मजीद में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ करते हुए फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन इल्ला रहमतन लिल आलमीन सदक अल्लाह मौलाना العظيم وان على ذلك من الشاهدين। अल्लाह सुभान व तआला सामईने किराम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई तरीकों से तारीफ कर सकते हैं, किए भी हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई औसाफ कुरान शरीफ में मौजूद हैं। कहीं बशीर भी कहा गया, कहीं नजीर भी कहा गया, कहीं सिराज भी कहा गया, कहीं मुनीर भी कहा गया, कहीं मुदस्सिर भी कहा गया, कहीं मुजम्मिल भी कहा गया, कभी ताहा भी कहा गया, कभी यासीन भी कहा गया, कभी नबी भी, कभी रसूल भी। लेकिन अल्लाह सुभान व तआला ने जब अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक जामे तारुफ करवाई इस आयत में, तो अल्लाह सुभान व तआला ने सिर्फ एक सिफत की तरफ इशारा फरमाया, और ये वो सिफत है जिससे अल्लाह सुभान व तआला ने खुद अपनी भी तारीफ करवाई है और अपना भी तारुफ उसी सिफत से करवाया है, और वो सिफत है सिफत रहमत। तो जब अल्लाह सुभान व तआला ने अपने नबी का तब तारुफ कराया तो फरमाया, वमा अरसलना का, नहीं भेजा हमने आपको या रसूल अल्लाह सिवाय एक सिफत के साथ। वमा अरसलना का, हमने आपको नहीं भेजा सिवाय इस हैसियत से। किस हैसियत से?
रहमतन लिल आलमीन, तमाम कायनात आलमीन के लिए रहमत बनाकर। यानी मतलब आयत का यह है कि हमने आपको सिर्फ तमाम कायनात के लिए सिर्फ रहमत बनाकर भेजा है या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह, ए मेरे हबीब, मैंने आपको तमाम कायनात के लिए सिर्फ रहमत बनाकर भेजा है। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने तमाम औसाफ में से, तमाम सिफतों में से रहमत की सिफत की तरफ इशारा फरमाया और रहमत से अपने नबी का तारुफ फरमाया। और ये सिफत ऐसी सिफत है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अपना भी तारुफ उसी से करवाया। अल्लाह सुब्हाना व तआला के 99 नाम हैं, हुवर रहमानुर रहीमुल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अल्लाह सुब्हाना व तआला के तमाम नाम कुरान पाक में मौजूद हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जब अपना तारुफ करवाना चाहा तो हर सूरे के शुरुआत में किस तरह अपना तारुफ फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह हर कुरान शरीफ की तिलावत, हर सूरे की तिलावत का आगाज किस तरह फरमाया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू करता हूं मैं अल्लाह के नाम से जो क्या है, अर रहमानिर रहीम, जो बेहद रहमत वाला है और बेशुमार रहमत वाला है। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने कुरान शरीफ के 114 सूरे हैं, उनमें 113 का आगाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत के जिक्र से करते हैं कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रहमत वाला, रहम वाला। और सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है कि जब नबी अल्लाह का तारुफ करते हैं तो वो रहमत से करते हैं, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और जब अल्लाह अपने नबी का तारुफ करते हैं तो वो भी रहमत से करते हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। मतलब ये कि मामला रहमत और रहमत का ही है, खुदा भी, खुदा ताला भी करीम और नबी भी करीम, इन दो करीमों के दरमिया गुनाहगार की बनाई है बकौल शायर, खुदा भी करीम उसका रसूल भी करीम, दो करीमों के बीच में गुनाहगार की बनाई है। तो ये रहमत का मामला है और मैं इस वास्ते इस रहमत की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ क्योंकि इस्लाम रहमत का मजहब है। आज दुनिया में इस्लाम का नाम बदनाम किया जा रहा है, मुसलमानों को बदनाम किया जा रहा है और इस्लाम को एक वहशी मजहब के तौर पे पेश किया जा रहा है, एक बर्बरियत ज़दा, एक जालिमाना जाबिराना मजहब और मिल्लत के तौर पर इस्लाम को दुनिया के सामने पेश किया जा रहा है। आज दुनिया में जब ईसाइयत का नाम लिया जाता है तो लोग एक खूबसूरत तस्वीर जहन में बनाते हैं बुद्धिज्म का या हिंदुइज्म का या किसी और मजहब का जब जिक्र किया जाता है तो लोगों के जहन में एक खुशनुमा और खुशगवार तस्वीर आती है, लेकिन जब इस्लाम का जिक्र किया जाता है तो दुनिया में लोग घबरा जाते हैं, लोग डर जाते हैं, लोगों के जहन में एक जालिम या जाबिर या जुल्म और ज्यादती करने वाले शख्सियत की एक तस्वीर आ जाती है और ये बिल्कुल झूठी तस्वीर है। हमको चाहिए कि आज हम इस तस्वीर को चाक करें। इस्लाम हरगिज जुल्म और ज्यादती का नाम नहीं, इस्लाम का पैगाम हरगिज किसी पर ज्यादती करने का, किसी पर जुल्म करने का, नाइंसाफी करने का नाम नहीं है। इस्लाम जाबिरियत, बर्बरियत, वहशियत का नाम नहीं है। इस्लाम मजहब रहमत है, हमारे नबी नबी रहमत हैं और हमारा परवरदिगार रहमान रहीम है, अरहमुर रहीमीन है, सबसे ज्यादा रहम वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा एक माँ को देखा कि अपने बेटे पर इतना रहम कर रही है, एक छोटा सा बच्चा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों में आंसू आ गए और आपने कहा कि अपने सहाबाए किराम से मुखातिब होकर, इस माँ का रहम देखा अपने बच्चे पर? सहाबाए किराम ने कहा बेशक, और माँ से ज्यादा और कौन रहम कर सकता है औलाद पर? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बखुदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदों पर 70 माओं से ज्यादा रहम करता है, 70 माओं से किसी मोहब्बत करता है। एक माँ जो अपने औलाद पर जो रहम करती है, जो रहम खाती है और जो मोहब्बत करती है, अल्लाह ताला अपने बंदों पर 70 माओं से ज्यादा रहम करता है और मोहब्बत करता है।
तो हमारा परवरदिगार रहमान और रहीम है, हमारे नबी रहमतुल आलमीन है। तो आइए इस आयत की तरफ दोबारा। आलमीन का मतलब क्या? उलमाए किराम ने फरमाया अल आलमीन कुल्लु मा सिवा अल्लाह, कि आलमीन अल्लाह के सिवा हर चीज, यानि तमाम कायनात, इंटायर यूनिवर्स आलमीन होता है। उसमें इंसान भी शामिल है, जानवर हैवान भी शामिल है, आपके पहाड़ भी शामिल है, नदियां भी शामिल है, मौसम भी शामिल है, तमाम कायनात, चांद और सूरज भी शामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात के लिए रहमत बन के आए, ये नहीं फरमाया अल्लाह सुभान व तआला ने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन के लिए रहमत है, नेकों के लिए, ईमान वालों के लिए, तकवा वालों के लिए रहमत है। नहीं, ये भी नहीं फरमाया कि आप रहमतुल लिल मुस्लिमीन है, आप मुसलमानों के लिए रहमत है सिर्फ। आज बाद मुसलमानों में एक एक गलत फहमी हो गई है कि हमें रहम या हमें हमदर्दी सिर्फ मुसलमान से होना चाहिए, किसी और से नहीं। नहीं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमदर्दी तमाम इंसानों से हुआ कर, तमाम मखलूक से हुआ करती थी, हर मजलूम के साथ हुआ करती थी, चाहे वो मजलूम मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो या हैवान भी हो, जानवर भी हो। लेकिन हमको हमदर्दी, हमारी रहम दिली तमाम कायनात के साथ होना चाहिए। आप सल्लम को अल्लाह सुबहाना व तआला ने ये नहीं कहा कि सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत बन के आए, बल्कि ये तक नहीं कहा कि रहमतुन लिल बशर, के या रसूल अल्लाह आपको हमने इंसानों के लिए रहमत बना के भेजा, बल्कि ये फरमाया लिल आलमीन, तमाम आलमीन के लिए। चांद और सूरज पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत है, हजर और बशर, समर और शजर, उन पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत है। और उसके नमूने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक, सीरत मुबारक में जाहिर है। आइए देखते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस तरह का सलूक था अल्लाह के बंदों के साथ। आज हम रहम करते हैं तो अपनों पर करते हैं, गैरों पर नहीं। और आज तो अब हालात ऐसे हो गए हैं कि इंसान अपनों पर भी रहम नहीं करता है, चजाए के दुश्मनों पर। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े से बड़े दुश्मन पर भी रहम करते थे। फतह मक्का के वक्त, फतह मक्का के वक्त आपके सामने अकाबरीन कुरैश, सनादीद कुरैश, अकाबरीन दुश्मनान इस्लाम पेश किए गए। आज हम नाम लेते हैं, फुला प्रधानमंत्री है और फुला प्रेसिडेंट है और फुला फुला यहाँ का और वहां का सदर है, तो इस्लाम दुश्मन है, मुसलमानों का दुश्मन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इनसे बड़े दुश्मनान इस्लाम पेश किए गए, वो लोग जिन्होंने सहाबा इकराम का कत्ल किया, अहले बैत को तकलीफें पहुंचाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कमोबेश 20 साल तक, मुकम्मल 20 साल तक जिद्दोजहद की, आपको कत्ल करने की, नाउज़ु बिल्लाह, आपको तकलीफ पहुंचाने की, आपके इस्लाम को, मजहब को खत्म करने की इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अबू सुफियान और उनके जितने साथी थे, ये सबों को पेश किया गया था उस दिन फतह मक्का के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त किस तरह का सलूक फरमाया इन दुश्मनों के साथ? बखुदा अगर आप उस वक्त उन तमाम को कत्ल करवा देते और उन तमाम पर सजाए मौत नाफिज करते तो कोई गलती नहीं होती, कोई ना इंसाफी नहीं होती। ये सब के सब कातिल, ये सब के सब जालिम, जाबिर, सारिक, ये सब के सब मुआहदा तोड़ने वाले, इन पर अगर सजाए मौत भी दी जाती उस वक्त तो कोई गलती नहीं होती, ना इंसाफी नहीं होती। और सहाबा किराम में बास तो चाहते थे कि ये हो। आपने हजरत साद बिन उबादा ने अबू सुफियान की तरफ देखकर जोर से कहा कि अलयौम यौमुल मलहमा, कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे थे कि आज तो खून बहाने का दिन है, आज तो खून बहने वाला है दुश्मन का। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उस वक्त हजरत असाद की तरफ तवज्जो करके फरमाए कि नहीं, अलयौम यौमुल मरहमा, कि आज रहम का दिन होने वाला है, आज रहम वाला दिन होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर तमाम मुजरिमान कुरैश की तरफ तवज्जो की और तवज्जो करके कहा कि आज मैं आपके साथ वो सलूक करूंगा तुम्हारे साथ जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ किया था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने जब अपने भाई पेश किए गए, उन्होंने क्या क्या नहीं किया यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने,
आपने फरमाया, क्या फरमाया था? कुरान शरीफ में मौजूद है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के अल्फाज मुबारक, आपने कहा कि ला तसरीब अलैकुम अल्यौम अफल्लाहु अम्मा सलफ, के आज तुम पे कोई लानत मलामत नहीं होगी, जाओ अल्लाह माफ करे जो कुछ हुआ था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को कहा कि तुम्हें भी मैं वही कहूंगा जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को कहा था, कि जाओ जो कुछ हो चुका उसे अल्लाह माफ करे, आज कोई तुम पे मलामत नहीं होगी। अज़हबू फअंतुम अत्तलाका, जाओ मैं तुम्हें रिहा करता हूं। आपने तमाम को रिहा कर दिया। सहाबा इकराम में बाज भी थे, ऐसे भी थे जिनको ये बात अच्छी नहीं लगी कि इतने बड़े बड़े दुश्मनों को माफ किया जाए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम को माफ किया। लेकिन नतीजा क्या हुआ उस रहम का? नतीजा यह हुआ कि वो तमाम के तमाम मुशर्रफ बा इस्लाम हुए, वो तमाम के तमाम इस्लाम में दाखिल हुए, और मक्का किसी के खून बहाने के बगैर मुसलमानों का शहर बन गया, और अहले मक्का सब इस्लाम कबूल किए। ये रहमत की बरकत है, रहमत की बरकत है। अगर जंग होती तो क्या होता? लोग मरते, इस्लाम में तो कोई दाखिल नहीं होता, और दुश्मनी और बढ़ जाती। अहले ताइफ के साथ आपने क्या सलूक किया? अहले ताइफ ने पत्थर मारकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने शहर से निकाला, सिर्फ इसलिए कि वो उन्हें अल्लाह की तौहीद की तरफ दावत दे रहे थे, एक बेहतर जिंदगी की तरफ दावत दे रहे थे, लेकिन उनके साथ जुल्म किया, आपका खून मुबारक बहाया। उसके बावजूद जब फरिश्ता आता है, जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं और कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, मेरे साथ ये पहाड़ों के दो फरिश्ते मौजूद हैं, और अगर आप हुक्म दें तो ये फरिश्ते अभी अभी इस वक्त, अल्लाह से तो इजाजत मिल चुकी है, अब आपकी इजाजत दरकार है, अभी इस वक्त मक्के के और ताइफ के पहाड़ों को हिला देंगे, और इन तमाम नाशुकरों को, ना कदरदानों को, इन कुफार को इसी वक्त हलाक कर देंगे, अहले मक्का को, अहले ताइफ को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? फौरन आप खड़े हो गए और कहा, नहीं जिब्रील, इन्नमा अना रहमतुम मुहदा, मैं तो एक अल्लाह की रहमत हूं जो दुनिया को अल्लाह ने तोहफे के तौर पे, अल्लाह ने मुझे दुनिया को एक रहमत बनाकर भेजा है। ए जिब्रील, मैं लानत बनकर थोड़ी आया हूं दुनिया में किसी को हलाक करने, तबाह करने। नहीं जिब्रील, अगर ये लोग आज इस्लाम कबूल नहीं करते हैं तो इंशाअल्लाह कभी और करेंगे, आइंदा साल करेंगे, आइंदा साल नहीं करेंगे तो फिर कभी उसके बाद करेंगे, अपने मरने से पहले करेंगे, अगर वो नहीं करेंगे तो उनकी औलादें शायद कर ले इस्लाम कबूल। करिए, आप तकाबुल करिए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ जब उनकी कौम ने सरकशी की तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था? रब्बि ला तज़र अलल अर्दी लिल काफिरीन दय्यारा इन्नका इन तज़रहुम ला यलिदु इल्ला काफिरन फज्जारा। या अल्लाह, काफिरों में से एक को भी मत छोड़ दुनिया में, एक को भी मत छोड़, अगर आप उनको छोड़ोगे या अल्लाह, अगर बख्श देंगे उन्हें तो वो सिर्फ और काफिरों को पैदा करेंगे, सिर्फ और काफिरों को, फाजिरों को पैदा करेंगे। और अल्लाह ने उनको फिर हलाक कर दिया, कौम नूह को। लेकिन आप कुर्बान जाओ सरकार मदीना पर और आपकी रहमत पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कहा आपने? फरमाया कि अगर वो इस्लाम नहीं कबूल करें आज, शायद आइंदा कर लें, अगर कभी भी नहीं करें तो शायद उनकी औलादें इस्लाम कबूल कर लें। सुभान अल्लाह, इस वाकये के 10 साल बाद अहले ताइफ भी इस्लाम कबूल करते हैं, और अहले ताइफ वो लोग हैं कि जिनकी औलादों ने फिर हिंद पर पहला हमला किया था। बनू सकीफ ने हिंद पर पहला हमला बनू सकीफ के लोगों ने किया था मोहम्मद बिन कासिम सखफी के साथ, और इस्लाम हिंदुस्तान में, सिंध में फैला। तो देखिए रहमत की बरकत कितनी दूर गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों पर रहम फरमाते थे, आज खातूनों, खवातीन पर जुल्म किया जाता है दुनिया भर में। हमारे मुस्लिम माशरे में भी बसा औकात खवातीन पर, माओ बहनों पर, बेटियों पर जुल्म किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत औरतों पर भी थी। औरत आती है आपके पास, कहती है ये खातून के, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद ने मेरी शादी जबरदस्ती किसी से करा दी और मुझे उस शख्स के साथ नहीं रहना है। अगर ये सवाल अगर आज के किसी आलिम या मौलाना या मुफ्ती से किया जाए तो वो क्या कहेंगे? वो औरत को कहेंगे, वापस जाओ अपने शौहर के घर को, और तुम्हें कोई हक नहीं है कि शौहर की शिकायत करो, और तुम्हारी शादी हो गई, अब वो आदमी कैसा भी हो तुम उसके साथ सबर करो, उसी के साथ रहो, चाहे वो कितना ही जालिम हो, जाबिर हो, उसी के साथ रहना है तुम्हें। आज तो ये जवाब हम देंगे आज, लेकिन कुर्बान जाओ रहमतुल्लिल आलमीन पर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम,
आपने कहा बिल्कुल तुम्हें उसके साथ नहीं रहना है। कहा मुझे नहीं रहना है या रसूल अल्लाह, और मैंने शादी मेरी जबरदस्ती की गई है इसके साथ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उसके शौहर को तलब फरमाया और कहा कि तुमने क्या इस औरत को मेहर दिया था? उसने कहा मैंने ये मेहर दिया है। आपने फरमाया औरत से कि वो मेहर उसे वापस कर दो, और मैंने इस निकाह को फसख कर दिया, मैंने इस निकाह को खत्म कर दिया। ये आप सल्लम की रहमत थी औरत जात पर। आज औरत जात पे जुल्म किया जा रहा है दुनिया भर में, आपकी रहमत थी बच्चों पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा एक साहबी आया आपके पास और कहा कि या रसूल अल्लाह मैं ये एक मैं अपने बेटे को एक ये तोहफा देना चाहता हूँ, इनाम देना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि आपके हाथों से दिलवाऊं, आप उसके गवाह रहें या रसूल अल्लाह, आप गवाही दें इसकी, आपके सामने ये रसम अंजाम दी जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आपके पास तुम्हारे पास और भी बच्चे हैं, और भी बेटे हैं? तो उसने कहा कि हाँ मेरे पास और भी है या रसूल अल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दूसरे बच्चों को भी दिया कि नहीं दिया है इस तरह का इनाम या तोहफा? कहा कि नहीं मैंने दूसरों को तो नहीं दिया, इसको देना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बखुदा मैं जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता, मैं जुल्म की गवाही नहीं दे सकता। एक को दे रहे दूसरों को नहीं दे रहे, ये जुल्म हो गया। बच्चों के साथ इंसाफ करो, बच्चों के साथ भी इंसाफ करो। आज हमारे यहाँ का रवैया होता है उसने ज्यादा माशाल्लाह वो उसने ज्यादा पास किया या उसको ज्यादा मार्क्स मिले तो हम उसको पसंद ज्यादा करेंगे, किसी को कम करेंगे, किसी को ज्यादा करेंगे। इसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है इस बात की। सबके साथ इंसाफ से पेश आना चाहिए, सबके साथ उतनी ही मोहब्बत करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं जुल्म की गवाही नहीं दूंगा, और आप ही ने तो फरमाया कि लैसा मिन्ना मन लम यारिफ युक्रिम करीमना व यरहम सगीरना, लैसा मिन्ना मन लम युक्रिम कबीरना व यरहम सगीरना, हम में से वो नहीं जो अपने बड़ों की इज्जत नहीं करे और अपने बच्चों पे रहम नहीं करे। आज बच्चों पे जुल्म ज्यादती की जाती है और उसे कोई गुनाह भी नहीं समझा जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को सिखाया कि बच्चों पे किस तरह रहम किया जाए, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत जानवरों पर और अल्लाह के दूसरे मखलूकात पर भी शामिल थी। एक मरतबा मदीने की उन मुबारक गलियों से गुजर रहे थे जिनके बारे में आशिकों ने कहा कि अरसा हुआ गुजरे हैं वो तैबा की गली, अरसा हुआ के तैबा की गलियों से वो गुजरे थे, उन गलियों में अब तक है खुशबू पसीने की, उन गलियों में अब तक है खुशबू पसीने की। गुजरे आप उस गली से, देखा कि एक लोगों का जमगट्ठा जमा है, तो आपने दरियाफ फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ये क्या हो रहा है, लोग क्यों जमा है यहाँ? कहा गया कि या रसूल अल्लाह एक ऊँटनी है और वो ऊँटनी बिल्कुल काबू से बाहर हो गई है, बेकाबू हो गई है और उसका मालिक उसे संभाल नहीं सक रहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे देखने दो। सहाबा ने कहा मत जाइए या रसूल अल्लाह, ऊँटनी बेकाबू हो गई तो खतरनाक हो जाती है, लात मारती है, इंसान को जख्म हो जाता है, इंसान जख्मी हो जाएगा, इंसान मर भी सकता है। आपने कहा नहीं मुझे जाने दो, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए उस ऊँटनी के करीब। जब आप उस ऊँटनी के करीब जाते हैं तो आप वो ऊँटनी आप सल्लम के कदमों पर झुक जाती है, जैसा कि वो आपके कदमैन मुबारक को बोसा दे रही है, जैसा कि कदम बोसी कर रही है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्ते इनायत आपका उसके उसकी गर्दन पर रखते हैं और मलते हैं, जैसा कि उसे सराह रहे हैं, उसे तसल्ली दे रहे हैं, और फिर उस ऊँटनी से पूछते हैं कि क्या बात है, क्यों नाराज हो? तो वो ऊँटनी अपनी जबान में, ऊँटों की जबान में सुभान अल्लाह जवाब देती है, आवाज निकालती है। सुभान अल्लाह उम्मुन अमसालुकुम, अल्लाह ने कुरान शरीफ फरमाया कि जितने ये मखलूकात हैं ये सब भी ये भी एक उम्मतें हैं तुम्हारी तरह, इनकी भी जबान होती है, इनकी भी सोच होती है, इनके भी तौर तरीके होते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी ने जब आवाज दी और कुछ जवाब दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए वो क्या कह रही थी। ये तो अल्लाह ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी ये जानवरों की, चरिंदों और परिंदों की जबान समझने की ताकत तासीर अता फरमाई थी। और आप सल्लम का क्या मकाम हो कि आप सल्लम तो जामेउल कमालात है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हुस्ने यूसुफ दमे ईसा यदे बेजादारी आचे खुबा हमादारन तू तन्हादारी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत शेख सादी ने फरमाया कि तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को जो खूबियां कमालात मोजज़ात दिए गए वो सब आपकी ज़ात मुबारका में जमा है या रसूल अल्लाह। तो आपको वो बात समझ में आई और फौरन आपने उस ऊँटनी के मालिक को तलब फरमाया।
वो जब हाजिर हुआ तो आपने पूछा कि ऊंटनी के मालिक तुम हो? कहा, जी मैं हूं या रसूल अल्लाह। फरमाया, कहा कि ये ऊंटनी कह रही है कि तुम उसे बहुत ज्यादा काम देते हो लेकिन बहुत कलील गिजा देते हो, काम बहुत देते हो खाना कम देते हो, ऊंटनी के साथ ये सलूक। कहा, सच है या नहीं? तो उसने कहा कि सर झुकाकर उसने एतराफ कर लिया, कहा कि या रसूल अल्लाह बिल्कुल सही बोल रहे हैं, वो ऊंटनी सही बोल रही है कि हाँ मैं उसको काम उससे काम बहुत लेता हूँ लेकिन खाना गिजा कम देता हूँ। तो ये जुल्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर, तमाम सहाबा लोग जमाते जमघट्टा सब देख रहे थे ये मंजर, अजीब मंजर, आप सल्लम ने सबकी तरफ देखकर फरमाया कि ए लोगो, बखुदा खुदा की कसम, तुम्हें अल्लाह ताला के दरबार में अल्लाह की हर मखलूक के साथ जो सलूक करते हो उसका जवाब देना पड़ेगा, तुम्हारा हिसाब लिया जाएगा, तुम अल्लाह ताला के हर मखलूक के साथ जो सलूक किया करते हो उसका हिसाब लिया जाएगा। सिर्फ इंसानों के साथ जो सलूक होता है नहीं, जो अपने घर वालों के साथ तुम्हारा क्या सलूक है वो नहीं, तुम्हारे पड़ोसियों के साथ क्या सलूक है, दुश्मनों के साथ क्या है, मुसलमानों के साथ, गैर मुस्लिमों के साथ नहीं, अल्लाह की हर मखलूक के साथ जो तुम्हारा सलूक होगा उसका तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा कियामत के दिन। आपने ललकारा सहाबाए किराम को कि इन जानवरों के ऊपर भी रहम करो, इनका भी हिसाब देना पड़ेगा। वो उसने फिर माफी मांग ली और वादा किया कि फिर आज के बाद वो उस ऊंटनी के साथ बिल्कुल इंसाफ से काम लेगा। आज दुनिया में लोग मजदूरों से काम लेते हैं, तनख्वाहें नहीं देते, लोग आज इंसान पे जुल्म करते हैं, यहाँ तो ऊंटनी का मामला था। और लोगों को फिर इस वाकये के बाद ताज्जुब हुआ कि आप सल्लम, सुभान अल्लाह, ऊंटनी ने आपको पहचान लिया, आपने ऊंटनी की जबान जान ली, तो आपने उनके ताज्जुब को देखकर भी, वाकया ताज्जुब अंगेज है, तो आप सल्लम ने सबकी तरफ देखकर फरमाया, और खुदा की उस जात की कसम जिसने मुझे नबी बनाकर भेजा इस कायनात में, इस दुनिया में, इस आलमीन में, हर चीज पहचानती है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, हर चीज मुझे पहचानती है, हर चीज जानती है, हर मखलूक जानता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, सिवाय कुफारे इंस जिन के, सिवाय इंसानों और जिनों के, काफिरों के, अल्लाह की हर मखलूक मुझे पहचानती है, सिवाय इंसानों में और जिन में जो काफिर होते हैं, इंसान में और जिन में, वो मुझे नहीं पहचानते, उसके अलावा अल्लाह की हर मखलूक मुझे पहचानती है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। ताज्जुब क्या कर रहे हो? पत्थरों जहाड़ भी आपसे सल्लम को पहचानते थे। हजरत अली रिवायत फरमाते हैं कि आपसे सल्लम के साथ एक वक्त आप गुजर रहे थे मक्के की वादियों से, तो कहते हैं कि सुबहान अल्लाह, मैं क्या सुनता हूँ, क्या सुनता हूँ कि हर हजर और हर शजर उस वादी में, हर पत्थर और हर दरख्त, हर जहाड़, हर पेड़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कर रहा है और अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह कह रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली की तरफ देखते हैं और मौला अली मुश्किल कुशा से पूछते हैं कि क्या सुन रहे हो अली, क्या तुम भी सुन रहे हो? तो हजरत अली मुश्किल कुशा करम अल्लाह वजहुल करीम फरमाते, बिल्कुल या रसूल अल्लाह, मैं भी सुन रहा हूँ, मुझे भी सुनाई दे रही है। वो भी पहचानते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक, उनके साथ भी मोहब्बत वाला था। पहाड़ जो ओहद का पहाड़, पत्थरों का मजमुआ है, पत्थर ही पत्थर है, और क्या है, पत्थर है, लेकिन ओहद के पहाड़ के मुताल्लिक आपने फरमाया, ये एक पहाड़ है जिससे मैं जो मुझसे मोहब्बत करता है और मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। देखिए, एक पहाड़ से भी मोहब्बत है, पहाड़ से भी मोहब्बत है, पत्थर से भी मोहब्बत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, दरख्तों से भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मना फरमाया कि बेजा बेवजह जहाड़ों को मत काटो, बेवजह एक चुमटी को भी मत मारो, एक अल्लाह की किसी मखलूक को तकलीफ मत पहुंचाओ। एक साहबी गधे पर बैठे थे और वो गधा हिल रहा नहीं था, तो जोर से मार रहे थे उसे, जोर से मार रहे थे छड़ी से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हव्विन अलैका या रजुल, संभाल के मेरे भाई, संभाल के मुसलमान, खुदा की कसम इस गधे पे भी जो तुम नाइंसाफी कर रहे हो उसका जवाब तुम्हें अल्लाह को देना पड़ेगा, उसका जवाब तुम्हें अल्लाह को देना पड़ेगा। तो भाइयों बहनों, बुजुर्गान मिल्लत, ये एक रहम का, और इस्लाम एक मजहब रहमत का मजहब है और खुश अखलाकी का मजहब है, तमाम कायनात से हमदर्दी का मजहब है। जंगे बदर के बाद जब काफिरों के वो कैदी, वो असीर मदीने मुनवरा में लाए गए और मदीने शरीफ की, हरमे शरीफ के सतूनों से, पिलर्स से बांधे गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से फरमाया कि
कि इनके साथ अच्छा सुलूक करो। ये वो दुश्मन है जो मक्के से मदीने तक आए थे सरकार को कत्ल करने, सहाबा इकराम को मारने, दुश्मनान इस्लाम। कोई आज हम कहते हैं फुला जमात और ये जमात, ये सब ये तंजीमें इस्लाम दुश्मन, इस्लाम के खिलाफ, ये सब इस्लाम दुश्मन। सबसे बड़ी तंजीम कुरैश थी उस वक्त, और ये उनके कारकुन थे। मस्जिद के सुतूनों से बांधा गया कैदियों को, और आपने गौर किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के बाद सहाबी उनके साथ बदतमीजी या बदजबानी या नाराजगी का इजहार कर रहे हैं, जो समझ में आने वाली बात है। लेकिन आपने फिर सहाबा इकराम को नसीहत फरमाई कि इनके साथ अच्छा सलूक करो, अच्छा सलूक करो, ये तुम्हारे मेहमान है, ये कैदी है। आज दुनिया में प्रिजनर्स राइट्स की बात की जाती है, कैदियों के हकूक की। आज 1400 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सबक सिखाया कि कैदियों के साथ भी रहम किया जाए, तो ये रहम इस तरह किया जाता था कि सहाबा इकराम फरमाते हैं कि बखुदा जब हमारी बीवियां हमारे हमें खाना पेश करती और दो रोटियां बनाती, एक आपके लिए और एक ये कैदी के लिए, हर सहाबी कैदी एक कैदी का जिम्मेदार होता, तो कहते कि वल्लाही अगर दो रोटियां होती तो हम अच्छी वाली रोटी जो अच्छी बनती वो कैदी को दे देते और दूसरी वाली खुद खा लेते। कैदी ताज्जुब करता, कहता कि भाई ये तो अजीब मामला है, बेगम ने तुम्हारी दो रोटियां बनाई, एक बड़ी अच्छी वाली बनाई, बड़ी वाली और अच्छी वाली, और एक थोड़ी नरम है या सख्त है या छोटी है, तुमने अच्छी वाली मुझे दे दी, मैं काफिर, मैं दुश्मन, मैं कैदी। तो कहा कि हाँ, हमारे नबी ने हमें ये तालीम दी कि तुम्हारे साथ अच्छा सलूक किया जाए। नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि उन कैदियों में से बहुत सारे मुसलमान हो गए, और जब उनके घर वाले उन्हें वापस मक्का लेने आए तो जाने से इनकार कर दिया, कहा कि हम यहाँ मदीने में ही रहेंगे सरकार मदीना की सोबत में, आपके और आपके सहाबा के साथ। कितना खूबसूरत मुआशरा था वो, और उसका जिक्र अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान शरीफ में किया कि वो युतइमून अत्ताम अला हुब्बिहि मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। अहले बैत नबी की तरफ इशारा था, क्योंकि हजरत मौला अली मुश्किल कुशा, सईदा खातून जन्नत सईदा फातिमा जहरा अलैहिस्सलाम, ये कैदियों को जाकर और यतीमों को और फकीरों को इस तरह खाना बनाकर खिलाते थे। अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान शरीफ में तारीफ फरमाई कि देखो ये लोगों को, ये नेकों को देखो, ये अल्लाह के बंदों को, मेरे बंदों को देखो कि मेरी मोहब्बत में, युतइमून अत्ताम अला हुब्बिही, अल्लाह की मोहब्बत में मिस्कीन को खिलाते हैं, यतीम को खिलाते हैं, असीर को, कैदी को, प्रिजनर को खिलाते हैं। तो बरादराने ग्रामी, बुजुर्गान मिल्लत, ये बयान का मकसद सिर्फ हमें इन बातों की याद दिलाना था। ये बातें हमें पता हैं, ये हमारा कुरान है, ये हमारे नबी की सीरत है, और जो सर बसर है कुरान रब्बी, वो मेरे नबी की जिंदगी है। उम्मत को दोबारा मैं इस प्लेटफॉर्म से, मिलादुन नबी के, तामीर मिल्लत के इस जलसे रहमतुल आलमीन के प्लेटफॉर्म से, इस जुमे के मुबारक दिन में मैं दोबारा उम्मत को दावत देता हूँ कि दोबारा रहमत की तरफ वापस आओ। अल्लाह की जो वो रहमत है, तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहमत थी, दोबारा उस रहमत को अपनाओ, रहमत वाले बनो, बख्शने वाले बनो, देने वाले बनो, दरगुजर फरमाने वाले बनो, सबसे हमदर्दी रखो। इंसान चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, दोस्त हो या दुश्मन हो, औरत हो या मर्द हो, बड़ा हो या छोटा हो, इंसान हो या हैवान हो, अल्लाह की कोई भी मखलूक हो, सबसे रहमत रखो, सबसे हमदर्दी रखो। सूफियाए किराम ने भी यही तालीम दी, किसी से नफरत मत करो, सबसे मोहब्बत करो, सबकी खिदमत करो। खिदमत खल्की इंसान है कि यही है इबादत, यही दीन व ईमा के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। बरादरान गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कॉल पे मैं बयान का इख्तिताम करता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल खल्क कुल्लुहुम अयालुल्लाह व अहब्बुहुम इलल खल्क इलैही अनफअहुम लियाले, के तमाम मखलूक अल्लाह के आयाल हैं, यानी अल्लाह के अल्लाह सुब्हानहु ताला उनको संभालने वाला है, और तमाम मखलूक आयालुल्लाह हैं, आयालुल्लाह हैं, और उनमें सबसे महबूब तरीन अल्लाह को वो बंदा है जो दूसरों के सबसे ज्यादा काम आए। यानी अल्लाह ताला सबसे ज्यादा जिसको चाहता है वो नहीं जो सबसे ज्यादा नमाज नफले पढ़ता है, जो सबसे ज्यादा साल भर रोजा रखता है, ये जो सबसे ज्यादा कुरान शरीफ की खत्म करता है, लेकिन अल्लाह को वो बंदा सबसे ज्यादा महबूब तरीन है जो दूसरों के काम आए, जो सबसे ज्यादा दूसरों की खिदमत करता है, वो अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंदीदा है। बरादरान गिरामी, अजीजान मिल्लत, अल्लाह सुबहाना तआला से दुआ गो हूँ
कि इस मुबारक रहमतों के नेमतों के बरकतों के महीने में दोबारा हमारे दिलों को, आपके दिलों को, सभी के दिलों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से मामूर फरमा दे, मोहब्बत से मामूर फरमा दे, सुन्नत से मामूर फरमा दे। अल्लाह ताला आपको और हमको सबको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने की इनायत की शरफ अता फरमाए और हिदायत और तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम आप और हमको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि कलमा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वक्त वफात हम सब आपका कलमा पढ़ें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शफात फरमाए रोज़े हशर। और अल्लाह सुभान व तआला आप हमको तमाम मुसलमानों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्नत में रिफाकत अता फरमाए। अकुलु कौली हाजा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम। दोबारा मैं मुहतममीन जलसा जमात तामीर मिल्लत का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मुझे भी आपने इस मुबारक जलसे में से कुछ कलिमात कहने की इज्जत बख्शी। ये मेरे लिए एक बड़ी इज्जत अफजाई की बात है कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जलसा हो रहा है उसमें कुछ अपनी बातें कहूँ। और आपके जलसे में शिरकत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफत शान नहीं है, ये हमारे लिए रिफत है। हम जब आपकी शान बयान करते हैं तो अल्लाह हमें हमारे दर्जात बुलंद फरमाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जात तो बुलंद ही बुलंद हैं। चश्मे अफलाक ये नजारा अब तक देखे, रिफाते शाने रफाना लका जिक्रक देखे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद अल फातिह लिमा अगलक वल खातिम लिमा सबक नासिर अल हक बिल हक वल हादी इला सिरातिकल मुस्तकीम व अला आलिही हक कद्रिही व मिक्दारिही अल अजीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।